नमस्कार, मैं हूं दीपक, रहता हूं अबू धाबी में, बात करता हूं योग की। आज कुछ शॉर्ट के माध्यम से और रील के माध्यम से आपके पास एक छोटा सा योग का नुस्खा कहेंगे वो लेकर आया हूं। चलिए शुरू करते हैं। आजकल मौसम चेंज हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है मौसम, जिसके कारण जिनका इम्यून सिस्टम बहुत वीक है वो सर्दी जुकाम के शिकार हो जाते हैं। कई लोगों को आपने देखा होगा, बार बार नज़ला होता है, बार बार नाक बह रही है, अनकंफर्टेबल फील करते हैं। तो उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो फिर आपको दवाइयों का सहारा लेना आवश्यक हो जाता है। तो करना क्या है, आपको सुखासन में बैठ जाना। सुखासन जिसको आलती पालती मार के करते हैं बैठना। और अगर आप सुखासन से भी मेरी वीडियो देख के सीखे हैं पद्मासन लगाना, तो पद्मासन में भी आप बैठ सकते हैं। अब पद्मासन में बहुत लंबे अरसे तक बैठने का आपके पास स्टैमिना नहीं है तो सुखासन में बैठिए, सबसे अच्छा है। सुखासन में अगर आप बैठेंगे तो कंफर्टेबल फील करेंगे। पीठ सीधी, ध्यान मुद्रा लगा के आपको भस्त्रिका करना है। भस्त्रिका जैसे मैंने पहले ही बताया था, आंखें बंद करके सिर्फ अपने सांसों को केंद्रित करिए, सांसों के ऊपर अपने ध्यान केंद्रित करिए कि कैसे सांस फेफड़े से ऊपर जा रही है और फेफड़े में ही वापस समाहित हो रही है। इनहेल एंड एक्सहेल, आपको लंबी पूरी सांस लेनी है, फेफड़े को पूरा भरना है और फेफड़े को ही खाली करना है। जो नए हैं वो उसको धीरे धीरे करें। और जो थोड़ा प्रैक्टिस में इसको करने लगे हैं, पर ध्यान दें जिसका बीपी तेज है, बीपी हाई रहता है, वो इसको तीव्र गति से बिल्कुल ना करें। अन्यथा जिसका बीपी नॉर्मल है वो मेरी तरह इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो आपको 30 सेकंड से स्टार्ट करना है और आपको 2 मिनट 5 मिनट तक लेके जाना है। ये हो गया भस्त्रिका। भस्त्रिका का अभ्यास करिए, सर्दी जुकाम इम्यून सिस्टम आपका कभी भी डिस्टर्ब नहीं होगा। धन्यवाद।